फिल्मों में जितना महत्व डायरेक्टर, एक्टर, स्क्रीन डायरेक्टर का होता है, उतना ही महत्व इन फोले आर्टिस्ट का भी होता है, जिनका काम फिल्मों में तरह तरह के साउंड इफेक्ट को बनाना होता है, जिस पर आप गौर भी नहीं करते हैं। किसी फिल्म में अगर बारिश का सीन है तो उसके साउंड को बनाने के लिए ये लोग शक्कर को हाथ में लेकर छाते के ऊपर कुछ इस तरह गिराते हैं। और जब बर्फ पर चलने का सीन होता है तो इन फोले आर्टिस्ट द्वारा कुछ इस तरह बनाया जाता है।